दोस्तों ये गोसिया गोट फार्म, ये आप जो बच्चा देख रहे हैं ये नागपंच नागफनी बच्चा है। अभी ये बहुत छोटे बच्चे हैं, बहुत मासूम बच्चे। ये नागफनी बच्चा है जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी की होती हैं, बहुत अच्छी नस्ल होती हैं। हेलो, ये अलावर का बच्चा है। भाई बड़की झगड़िया